हेलो फ्रेंड्स, पिज़्ज़ा बनाने के लिए अपन क्या करेंगे। सबसे पहले अपन को क्या लेना है। पहले अपन को तेल गरम करना है कढ़ाई में, और उससे पहले अपन को बारीक प्याज और बारीक शिमला मिर्च, बारीक पत्ता गोभी काट लेना है। और अब इसकी अपन सब्जी बनाएंगे, मतलब उसमें जो डालेगी टॉपिंग वो बनाएंगे। तो मेरे तेल तो हो चुका है गरम। तो मैं सबसे पहले इसमें क्या प्याज डाल के देखूँगा हुआ है कि नहीं। हो गया है। तो सबसे पहले अपन को प्याज डाल देना अच्छी तरह से। तो फ्रेंड, मैंने ये दोनों डाल के अच्छे से अभी बस 2-3 बार इनको चाले ही है। और मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूंगा। नमक आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं, कितना आपको डालना है। मैं इसमें करीब इतना नमक डाल रहा हूँ। नमक से हो क्या है ना, थोड़ा जल्दी सीज जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, इसको अच्छी तरह से मिला लेना है, धीरे धीरे करके मिलाना। तो फ्रेंड, मैंने इसे करीब 2 से 3 मिनट तक सेक लिया है, और इसे थोड़ी देर तक और सेकना है। तो सेकते रहिए जब तक ये थोड़े से अच्छे ना हो जाए, मतलब थोड़े से वो ना हो जाए नरम। इनको अच्छी तरह से नरम कर लेना है आपको। तो फ्रेंड्स, अभी तक मैंने इसे करीब 5 मिनट तक पकाया है। अब आपको तो फ्रेंड्स, ये मैंने प्लेट में अलग निकाल लिया है। अब इसमें मुझे क्या करना है, ये जो आप टमाटर देख रहे हो इसको इसमें डालना है, और इसको इसके अंदर मतलब कर देना है। इसको बाहर से कवर कर देना है टमाटर को, जिससे ज़्यादा नहीं सीखेंगे और पानी नहीं छोड़ेंगे। ये हमने पहले इसमें डाले हैं, वरना अभी ये जो अपनी सब्जी दिख रही है ये इतनी भी नहीं रहती, पूरी तरह से बर्बाद हो जाती है। इसे टमाटर लास्ट में डालें और इसे पूरी तरह से कवर कर दें, जिससे हल्के हल्के सीखने लगे। तो फ्रेंड्स, मैंने ये ले लिया है। ये बाजार में कहीं पर भी मिल जाएगा, 20 से 25 रुपये में इसका 2 का सेट आएगा। ये ऐसे 2 आएंगे इसी साइज के। ये मैंने स्मॉल साइज वो लिया है, पिज़्ज़ा बेस। ये 25 रुपीज़ में कहीं कौन सी भी बेकरी में मिल जाएंगे आराम से। तो इस पर अपन सॉस लगाएंगे। पहले इस पर सॉस अच्छी तरह से लगा दें। हर तरफ से सॉस लगा दें। कम पड़े तो और डाल दो, और कम नहीं पड़ना चाहिए इसमें। सॉस का इसमें ऐसा है। तो फ्रेंड्स, ये चीज़ की आपको कहीं पर भी मिल जाएगा बाजार में, 15 रुपीज़ का। इसको आपको पीस के अच्छे से इसमें डाल देना है। थोड़ा सा मुझे दे। इसको अच्छी तरह से कद्दूकस करके इसमें डालना है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने अच्छे से कर लिया है, मिला लिया है इसको अच्छी तरह से। और अब इस पर आप हल्का हल्का रख सकते हैं, जितना आपको चाहिए उतना रखें। मैंने इस पर ज़्यादा इसलिए बनाया क्योंकि मैं 2 पिज़्ज़ा बना रहा हूँ। आप एक पिज़्ज़ा के हिसाब से ले लेना। आपको जितनी टॉपिंग पसंद है उतनी सारी आप डाल सकते हैं, पर मेन तो यही 3-4 चीज़ें रहती हैं। आपको बड़ी टॉपिंग डालनी है तो बड़ी कर दें, बाकी आप ऐसे इसको फैला लें। तो फ्रेंड, मैंने इसमें क्या करा है, ये पेन लिया है। मेरे पास पेन का ढक्कन नहीं है, इसलिए मैं इस पर ये ढाल दूंगा। ये प्लेट इसके नाप की है। तो अब इसको लो फ्लेम पर रखें। लो फ्लेम पर इसे करीब 10 से 15 मिनट तक ढक कर रखें।
और इसमें कुछ वजन भी रख दें, वजन रखें या फिर कुछ भी रख दें। और 10-15 मिनट में आपका पिज़्ज़ा तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखो, ये मैंने पूरे 15 मिनट बाद निकाला है। ये अब देखो सॉफ्ट हो चुका है पहले से, ये आप देख सकते हैं। अब मैं इसे काटूंगा। ये देखो अब कितनी आसानी से कटने लगा है। इसे आप अपने हिसाब से पीसेस में कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इसके सब काट लिए हैं और देखिए कितना मस्त है। तो फ्रेंड्स आप भी बनाइए और खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करिए।